दोस्तों आज लेके आए हैं आपके लिए जैब मैक्स प्रो मैकेनिकल कीबोर्ड। अगर कीबोर्ड तो आपने बहुत देखा होगा, मेम्ब्रेन कीबोर्ड काफ़ी यूज़ किया होगा, पर ये मैकेनिकल आज इतना क्यों चल रहा है। आज इसकी टेस्टिंग करेंगे, इसकी अच्छे से खातिरदारी करेंगे और इसकी ड्यूरेबिलिटी वाला चीज़ देखेंगे, इसमें क्या चीज़ ऐसी है जो इतना ड्यूरेबल बनाता है या नहीं। इसकी ड्रॉप टेस्टिंग, वाटर टेस्टिंग, सारी टेस्टिंग करेंगे। तो दोस्तों चलिए जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये देखिए, ये डब्बा ऐसे आ जाता है, जैब मैक्स प्रो लिखा हुआ रहता है, प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड, RGB LED, इधर जेब्रोनिक्स का लोगो है मैक्स प्रो का, और इधर गेमर्स ड्रीम। हाँ जी, ये गेमर्स ड्रीम बता रहे हैं ये लोग। तो चलिए देखते हैं, इसे अनबॉक्स करते हैं। ये देखिए ऐसा कुछ मिल जाता है, डब्बे के भीतर कुछ नहीं है, सिर्फ एक प्लास्टिक सा कवर दिया हुआ है। ये देखिए, ये कवर हटाते हैं, ये आ गया अपना लैपटॉप और ये इसकी केबल। और ये देखिए, ये ब्रेडेड केबल दी है, या हाँ जी ये प्रीमियम क्वालिटी की केबल है, ये ब्रेडेड केबल उन्होंने दी है, ये एक अच्छी चीज़ है। तो चलिए इसे करते हैं साइड में। तो दोस्तों ये है मैकेनिकल कीबोर्ड। अब मेम्ब्रेन कीबोर्ड एंड मैकेनिकल कीबोर्ड, ये दोनों जो कीबोर्ड है दोनों में कुछ सामान्यता रहती है। जब सिमिलरिटी ये है कि ये देखिए, ये करेक्टर कीबोर्ड आ जाता है, इसमें सिर्फ करेक्टर्स रहते हैं। ये फंक्शनल कीबोर्ड बता देते हैं इसको, ये फंक्शनल कीबोर्ड है। और ये आपका कर्सर कीबोर्ड है, ये अप डाउन कर्सर जहाँ भी होता है। और ये न्यूमेरिक कीबोर्ड है। ये हर कोई कीबोर्ड में ऐसा रहता है। इसके साथ एक मल्टीमीडिया कीबोर्ड मिलता है जिसमें मल्टीमीडिया पॉइंट्स रहते हैं, उस हिसाब से वो कीबोर्ड्स वैसे रह जाता है। तो ये एक्चुअली मैकेनिकल है। ये मेम्ब्रेन एंड मैकेनिकल में डिफरेंस क्या है? ये एक तो मेंटेनेंस फ्री है, इसके स्विचेस सारे निकल सकते हैं, मेंटेनेंस फ्री रहता है। तो उस हिसाब से ये, और ड्यूरेबिलिटी गेमिंग के लिए ये काफ़ी चल रहा है आजकल। आज इसकी टेस्टिंग करेंगे हम। चलिए थोड़ी देर में हम आपको बताते हैं इसके साथ क्या क्या टेस्ट करने वाले हैं, इसके साथ क्या क्या अत्याचार करने वाले हैं, सारी आपके डिटेल्स इस बारे में देंगे। ये वेट में भी काफ़ी हैवी आता है। ये इसकी वेट आती है 1.4 kg। टोटल नंबर ऑफ कीज़ इसमें आता है 104। ये 104 टोटल कीज़ है। मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स तो काफ़ी यूज़ किए मैंने, पर आज चलिए देखते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड को यूज़ करके। तो चलिए इसे करते हैं कनेक्ट लैपटॉप के साथ। जल्दी से करें कनेक्ट। ये देखिए, ये ब्रेडेड केबल दिया है इन्होंने 1.8 मीटर, जो कि काफ़ी लंबी है, सफिशिएंट है कोई भी काम करने में। और ये हम कनेक्ट करते हैं इसको USB। और ये हमें मिल जाता है इसके साथ की रिमूवल टूल, जो कि यार बहुत ज़रूरत है। इस यंत्र के बिना हम इसके कीज़ को नहीं रिमूव कर सकते। दोस्तों इसमें मिल जाते हैं हमें 18 LED मोड्स, काफ़ी वेरिएबल दिए हैं। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए, ये फंक्शन की है, ये 1 मोड, ये दूसरा मोड, ये तीसरा मोड, जितने चाहे उतने मोड लगाओ यार, जैसा मोड है वैसे मोड बदलते रहो। ये देखिए, ये सारे के सारे मोड्स हम बदल सकते हैं। ये देखिए, कलर भी चेंज कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है, इसमें 5 ब्राइटनेस मोड है और एक LED को बंद करने का भी मोड है। अगर मूड में नहीं है कि LED जले, RGB जले, तो चलो बंद कर देते हैं। चलो चलिए इसे भी दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये देखिए, ये ब्राइटनेस मोड है। ये देखिए, ये ब्राइटनेस मोड है। ये 5th की 4, 3, 2, 1, और ये ऑफ कर दिया, बंद। शांति से बैठे रहो भैया। सबसे बड़ी बात है, ये ब्लू स्विचेस की जो परेशानी है, अगर सामने कोई बंदा है आपके रूम में और आप इसे यूज़ कर रहे हो, वो उसे इरिटेट ज़रूर करेगी। दोस्तों सबसे खास बात बता रहा हूँ, हर की इसकी RGB है, सारी की एक की इसमें RGB लाइट्स है। तो चलिए देखते हैं पीछे से कैसा है। पीछे से देखिए, ये रबड़ ग्रिप दी है, और ये स्टैंड, इरेक्ट स्टैंड करने के लिए, टाइपिंग कंफर्ट के लिए उन्होंने थोड़ा सा लेवर हो गया। इसमें विंडोज़ की लॉक भी मिल जाता है। आइए देखते हैं कैसे करता है फंक्शन। ये देखिए विंडोज़ की, ये सामने देखिए विंडोज़ खुल जाता है। पर मैं अगर फंक्शन की विंडोज़ कर देता हूँ तो देखिए अब ये कुछ नहीं खुलना है। ये देखिए कोई इफेक्ट नहीं है। तो ये विंडोज़ की लॉक है। तो चलिए दोस्तों, ये देखिए, ये की रिमूवल टूल, ये वाओ यार, ये कीज़ वगैरह तो सारी रिमूव करके देख लेंगे, लेकिन यार इसके भीतर क्या है ये देखना पड़ेगा अपने को। ये देखिए यार, मैं एक चीज़ बताता हूँ, इसके भीतर एक सर्किट होता है, ठीक है। ये सर्किट, ये कीज़ कैसे काम करती है मैं ये भी बताता हूँ आपको। आज चलो देख लो, ये पूरा सर्किट होता है भीतर, और ये कीज़ जो है, जहाँ जहाँ ये कीज़ लगी है वहाँ सर्किट ब्रेक होता है। जैसे मैंने ये इंटर की दबाया या N दबाया, समझ लो ये N दबाया, तो ये कीज़ ये सर्किट पूरा कर देता है, और वो इन्फॉर्मेशन वो रैम में जाके सेव होती है और वो डिस्प्ले करती है। तो भाई ये देखो, सब कुछ निकाल दिया है।
अब यार मैं भी कंफ्यूज हो गया कौन सा स्विच कहाँ लगना है यार। बड़ी मज़े की बात है, देखो सिर्फ लाइट ही लाइट दिख रही है और ये स्विचेस मेरे पास। हाँ, अब ये स्विचेस यार काफ़ी कंफ्यूज हूँ, थोड़ी हेल्प करो, कौन से स्विचेस कहाँ लगने हैं मुझे बताओ यार, मैं बड़े परेशान हो जाऊँगा। फिर भी चलो इसे खोलने की कोशिश करता हूँ आज। ये खुलेगा नहीं, बट चलो कोई नहीं, 1 मिनट यार, बड़ा थक गया हूँ पानी। चलो आज ये स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। ये लो भैया इसका पानी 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 पानी। लैपटॉप गया। चलो अब ट्राई करते हैं काम कर रहा है या नहीं। वाह, मज़े से काम कर रहा है यार अभी तक तो। दोस्तों एक बार से मन नहीं भरा, अभी तक काम कर रहा है, तो चलो थोड़ा और टेस्टिंग करते हैं, पर इतना पानी वेस्ट नहीं करेंगे। ऐसा पानी डालेंगे कि पौधों में भी पानी मिल जाए। तो चल भाई पकड़, थोड़ा हेल्प कर इसको पकड़ यार, ये दोनों पकड़ो यार इसको। हाँ ऐसे पकड़ लो बस भैया, ये देख लो ये पानी जा रहा है पूरा, पानी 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 पानी। ये मैंने पूरी कर दी खाली बोतल। दोस्तों पानी तो काफ़ी डाला है, पर इतना तक तो ये देखिए सर्किट दिख रहा है, ये पानी सर्किट में पानी चला गया है या पानी में सर्किट चला गया, मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा, पर तक तो लग रहा है कि ये काम करेगा, पर इसमें अभी और टेस्टिंग बाकी है। तो चलिए इसे करते हैं, ऊपर से नीचे फेंक के देखते हैं कि उसके बाद इसकी ड्यूरेबिलिटी का पता चलेगा। तो दोस्तों चलो इसे फेंक कर देखते हैं। देख लो इसकी ऊंचाई, ये देखो वहाँ जाएगा। भैया जाओ यार, जाके वहाँ खड़े हो, मैं फेंकता हूँ उसे, फिर से कैप्चर करो। भाई फेंकू भाई। ओके ये गया। ओ चलो यार देखें इसे क्या हो गया। हाँ मेटल बॉडी है। अरे यार ये तो तंदुरुस्त लग रहा है, मेटल बॉडी है भाई, ये तो कुछ बिगड़ा नहीं इसका यार, सब कुछ ओके है। ओह ये जो मेटलिक जो एलिवेटर है, ये देखो ये सिर्फ टूटा है, ये टूटा है या चलो ये गम से चिपका देंगे ये। हाँ ये टूट गया है, ये गया भाई, ये गया। चलो एक से काम नहीं चलेगा, इसको भी करते हैं बंद। बाकी पीछे से कुछ नहीं बिगड़ा, सामने से तो लगता है कुछ भी नहीं बिगड़ा। चलो अब करते हैं इसकी टेस्टिंग, फिर से करते हैं इसे पावर ऑन। तो दोस्तों ये लेके आ गए हम इसे, बहुत ही बुरी हालत है, पर कुछ नहीं बिगड़ा, मेटलिक कीबोर्ड है, अभी तक तो नहीं लग रहा कुछ भी। चलो पावर ऑन करके देखते हैं। अरे वाह यार, ये कीज़ कौन सी है, कौन सी कीज़ है यार? कीज़ लाओ यार, 1-2 कीज़ लाओ, 2-3 कीज़ लाओ यार, कैसे मैं ऑन करूं? ये देख रहे हैं यार, कोई भी स्विचेस काम नहीं कर रही है। फंक्शन की यही होगा शायद। ABCD सब देख लिया यार, ये तो गया यार, ये गया यार, ये कोई भी काम नहीं कर रहा है, कोई भी कीज़ इसकी काम नहीं कर रही है। मुझे लगता है पढ़ने के बाद ये सर्किट में जो पानी गया है उस वजह से शॉर्ट हुआ है, और पढ़ने के बाद फिर कोलैप्स। तो दोस्तों ये तो चल नहीं रहा, अब इसे देखेंगे, धूप वगैरह में सुखा के देखेंगे, धूप में रख के देखेंगे कि अगर बाय चांस ये चल जाए तो चलेगा, नहीं चलेगा, कोई परवाह नहीं है। बट इस तरह के वीडियो हम लाते रहेंगे आप लोगों के लिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब कीजिए। साइनिंग ऑफ, इट्स कमल फ्रॉम टेक्नोरेक्स।